नंदिनी जी, आप कहाँ पे हैं? आपका कॉल बहुत देर से बज रहा है। नंदिनी जी, प्लीज़ 1 मिनट समय निकालिए और बॉयफ्रेंड से बात कर लीजिए। बहुत देर कर रहे हैं नंदिनी जी, आपका बॉयफ्रेंड बहुत दिल से आपको कॉल कर रहे हैं। 1 मिनट जल्दी से समय निकालिए और बॉयफ्रेंड जल्द बात कर लीजिए। क्यों नहीं कर रहे हैं नंदिनी जी? आपका बॉयफ्रेंड बहुत देर से आपको कॉल कर रहे हैं। आपका कॉल कट जाएगा नंदिनी जी। आप बॉयफ्रेंड से जल्दी ही बात कर लीजिए, नहीं तो कॉल मिस हो जाएगा। प्लीज़ 1 मिनट समय निकालिए नंदिनी जी और बात कीजिए। आपका बॉयफ्रेंड बहुत दिल से